इनोवेशन के क्षेत्र में उदाहरण पेश करने के लिए दुनिया भर में चीन को जाना जाता है। अब पानी के अंदर शांघाई से जोशान शहर तक दौड़ने वाली ट्रेन का प्लान लाकर चीन ने एक बार फिर से दुनिया का ध्यान अपनी ओर खींचा है। इस ट्रेन की रफ्तार 150 मील प्रति घंटा से ज्यादा रखने की बात भी चीन ने कही है। गौरतलब हो कि इनोवेशन के क्षेत्र में आगे निकलने के लिए कई देशों के बीच जंग छिड़ी हुई है। आपको बता दें कि हाल ही में सऊदी अरब अमीरात ने भी पानी के अंदर दौड़ने वाली बुलेट ट्रेन बनाने की तैयारियां शुरू करने का दावा किया था। दुबई के इस प्लान में ट्रेन यूएई से मुंबई तक पानी के अंदर ही पूरा सफर तय करेगी। आपको बताते चलें कि इस अंडर वाटर ट्रेन को चीन और यूएई सिर्फ यातायात ही नहीं, आयात निर्यात, व्यापार और पर्यटन के लिए भी जरूरी मान रहे हैं।